morning. So this is day 2 of our Rishikesh trip and it's the last day of our trip. So we just came out to take some shots and videos of the place and then we'll be going for rafting. I'm very excited for that and little nervous. I heard कि वो लोग फिर river में आपको गिरा भी देते हैं. So let's see how it turns out. अभी हम लोग यहाँ इस स्पॉट पे आ गए हैं तो आप लोग देख सकते हो ये सामने माउंटेन्स है. कितना प्यारा लग रहा है और नीचे ये जो रिवर है ये है गंगा रिवर. तो एक्चुअली ये स्पॉट हमारे होटल से बाजू में ही था तो इसलिए हमने सोचा कि राफ्टिंग करने से पहले हमारे पास कुछ टाइम है तो हम ये स्पॉट पे भी होकर आ सकते हैं एंड थोड़ी देर यहाँ बैठ सकते हैं एंड चिल कर सकते हैं. तो इसलिए हम यहाँ पर आ गए हैं. अब इसके बाद हम लोग यहाँ से सीधे निकलेंगे राफ्टिंग के लिए एंड देन वी विल चेक आउट फ्रॉम होटल. ये देखिए ये हम यहाँ पे मैगी खा रहे हैं विद द व्यू. हाउ लवली दिस इज. गाइस अब हम लोग पहुँच गए हमारे राफ्टिंग पॉइंट पे. तो यहाँ से हम राफ्टिंग स्टार्ट करने वाले हैं. ये हमारे कोच है. ये हमें कुछ इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं जो हमें फॉलो करना है. जैसे कि ये है फ्रंट पैडल एंड देन उन्होंने हमें बताया कि हमें बैक पैडल कैसे करना है एंड जब वो हमें स्टॉप बोलेंगे तो हमें ऐसे स्टॉप होना है एंड जब वो हमें गेट डाउन बोलेंगे तो ऐसे हमें गेट डाउन होना है. सो दीज आर फ्यू इंस्ट्रक्शन विच वी शुड नो बिफोर डूइंग द राफ्टिंग. सो वी आर ऑल सेट एंड अब इसके बाद हम बस राफ्टिंग स्टार्ट करने वाले हैं विद दिस लास्ट practice session. So now we are going to start our rafting. Come on, back pedal, ulta. Do not open your mouth. Go with the flow. Relax. Phil. Awesome. Good. Sorry. नहीं 10 feet, 10-15 feet. Now start guarding. गाइस जैसा आप लोग देख रहे होंगे कि यहाँ से ये लोग जंप कर रहे हैं तो एक्चुअली इस पॉइंट की नेम है मैगी पॉइंट. यहाँ पे बहुत अच्छा मैगी मिलता है तो जो भी आते हैं तो यहाँ पे मैगी खाते हैं. प्लस ये जो पॉइंट है इस पॉइंट से जो रिवर है इसकी डिस्टेंस है 20 फीट. तो भी मन करता है वो यहाँ से जंप करते हैं एंड देन वो स्विम करके टूवर्ड्स अपने बोट पर आ जाता. मुझे भी ट्राई करना था. सो दिस इज़ मी और अब मैं यहाँ से जंप करने वाली हूँ विच इज़ 20 फीट हाई. 2, 1, go. Good. नीचे मत देखो, सामने देखो मेरे भाई. मेरी राफ्टिंग हो गई है पूरी और अब हम निकले हुए हैं क्योंकि हमें बहुत ज़ोर की भूख लगी है और हमने कुछ ऐसा खाया नहीं है. सो वी आर सर्चिंग फॉर अ गुड रेस्टोरेंट जहाँ पे हम कुछ अच्छा खा लें क्योंकि इसके बाद फिर हमें घर के लिए निकलना है. दिस इज़ द कैफ़े वेयर वी हैव केम टू ईट. सो ये लोग तीनों अभी डिसाइड कर रहे कि क्या खाना है और मैं बेसिकली वीडियो बना रही हूँ. So guys, now we are leaving from Rishikesh.